भूख लगते ही पेट क्यों बोलता है? क्या आपने कभी नोटिस किया है जब आपको भूख लगती है तो पेट से अजीब आवाज आने लगती है? कभी कभी ये आवाज इतनी तेज होती है कि आसपास के लोग भी सुन लेते हैं। असल में ये आवाज हमारे पेट और आंतों की मांसपेशियों की वजह से आती है। जब खाना नहीं होता तो ये मांसपेशियां हवा और गैस को हिलाने लगती हैं और इसी वजह से पेट से गर गर जैसी आवाज आने लगती है। तो अगली बार जब पेट आवाज करे तो समझ लीजिए आपके शरीर को खाने की जरूरत है।